ऑलराइट गाइस, तो हम कंपैरिजन करने वाले हैं बोट स्टोन ग्रेनेट, टैग सोनिक एंगल मिनी एंड बोल्ट एक्सप्लोड 1500 ब्लूटूथ स्पीकर का। तो अगर आप इन तीनों की अनबॉक्सिंग, डिटेल रिव्यू एंड टीयर डाउन वीडियो देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन में आप चेक कर सकते हैं एंड नीचे डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा। तो अगर आप भी एक ब्लूटूथ स्पीकर परचेज करना चाहते हैं ना, आप इन तीन स्पीकर्स में कंफ्यूज्ड हैं, तो आप इस वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम लेट्स गेट स्टार्टेड। तो सबसे पहले इन तीनों की प्राइसिंग हम देख लेते हैं। तो बोट को आप 1499 रुपीज़ में परचेज़ कर सकते हैं, टैग को आप 1299 रुपीज़ में परचेज़ कर सकते हैं एंड बोल्ट को आप 1499 रुपीज़ में परचेज़ कर सकते हैं। तीनों की प्राइसिंग फ्लक्चुएट होती रहती है। डिस्क्रिप्शन में परचेज लिंक अवेलेबल है, आप चेकआउट कर सकते हैं। तो सबसे पहले इन तीनों की डिज़ाइन एंड बिल्ड क्वालिटी हम चेक कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम चेक करेंगे बोट स्टोन ग्रेनेट को। तो स्पीकर टोटली प्लास्टिक बिल्ड में आता है। इसकी जो फ्रंट स्पीकर ग्रिल है इसके ऊपर फाइबर मटेरियल यूज़ किया गया है। स्पीकर के टॉप में हमें एक स्ट्रैप मिल जाता है, इसके फ्रंट में हमें इसके बटन्स मिल जाते हैं, ऐसे वॉल्यूम अप एंड डाउन की हो गया एंड इस बटन से आप कॉल को रिसीव एंड रिजेक्ट कर सकते हैं, ट्रैक को भी पॉज एंड प्ले कर सकते हैं एंड ये पावर की है। स्पीकर के बॉटम में इसका आईओ कंपार्टमेंट दिया गया है। इसके अंदर हमें एक टीएफ पोर्ट मिल जाता है, तो माइक्रो एसडी कार्ड की वजह से आप इसमें सॉन्ग्स को प्ले कर सकते हैं। ये ऑक्स पोर्ट है एंड ये माइक्रो यूएसबी पोर्ट है जिसकी वजह से आप इसको चार्ज कर सकते हैं। तो हम चेक कर लेते हैं टैग सोनिक एंगल मिनी को। तो स्पीकर भी टोटली प्लास्टिक बिल्ड में आता है एंड इसकी जो फ्रंट स्पीकर ग्रिल है मेटल की बनी हुई है। स्पीकर के राइट साइड में इसके बटन्स दिए गए हैं। सबसे पहला बटन है पावर का, सेकंड बटन है TWS के लिए, मतलब आप दो स्पीकर एक साथ कनेक्ट कर सकते हैं सेम मॉडल के एंड स्टीरियो साउंड इफेक्ट का मजा ले सकते हैं। यहाँ पे इसका माइक्रोफोन है, ये वॉल्यूम अप एंड डाउन की है एंड ये पेयरिंग की है। स्पीकर के नीचे के पार्ट में इसका बेस रेडिएटर दिया गया है जो इसके बेस को काफ़ी इन्हेंस कर देता है एंड स्पीकर के पीछे के पार्ट में इसका आईओ कंपार्टमेंट दिया गया है। तो इसके अंदर हमें एक ऑक्स पोर्ट मिल जाता है एंड एक माइक्रो यूएसबी पोर्ट मिल जाता है इसको चार्ज करने के लिए। तो अब हम चेक कर लेते हैं बोल्ट एक्सप्लोड 1500 को। तो स्पीकर भी टोटली प्लास्टिक बिल्ड में आता है। इसकी जो फ्रंट स्पीकर ग्रिल है मेटल की बनी हुई है, जो एक प्लस पॉइंट है इसके लिए। स्पीकर के चारों तरफ सिलिकॉन मटेरियल यूज़ किया गया है जो काफ़ी सॉफ्ट फील देता है छूने में। स्पीकर में हमें एक स्ट्रैप मिल जाता है इसको कैरी करने के लिए एंड इसके ऊपर के पार्ट में इसके बटन्स दिए गए हैं। सबसे पहला बटन है पावर का एंड इसी बटन से आप कॉल को रिसीव एंड रिजेक्ट कर सकते हैं। सेकंड बटन है मोड का, थर्ड बटन है जिससे आप प्ले एंड पॉज कर सकते हैं ट्रैक को एंड ये वॉल्यूम अप एंड डाउन बटन है। स्पीकर के पीछे के पार्ट में इसका आईओ कंपार्टमेंट दिया गया है। इसके अंदर हमें काफ़ी सारे पोर्ट्स मिल जाते हैं। सबसे पहला पोर्ट है टीएफ का, तो आप माइक्रो एसडी कार्ड की मदद से इसमें सॉन्ग्स को प्ले कर सकते हैं। ऑक्स पोर्ट यहाँ पे है, यूएसबी पोर्ट यहाँ पे है, तो पेन ड्राइव की मदद से भी आप इसमें सॉन्ग्स को प्ले कर सकते हैं एंड यहाँ पे माइक्रो यूएसबी पोर्ट है जिससे आप इसको चार्ज कर सकते हैं। साथ ही तीनों स्पीकर्स काफ़ी डिफरेंट डिज़ाइन के साथ आते हैं। तो अगर तीनों स्पीकर की लेंथ देखी जाए तो बोल्ट की लेंथ यहाँ पे सबसे ज़्यादा है। साथ ही अगर तीनों की थिकनेस देखी जाए तो टैग एंड बोल्ट की थिकनेस यहाँ पे सबसे ज़्यादा है। साथ ही अगर तीनों का वेट देखा जाए तो बोल्ट का वेट यहाँ पे 349 ग्राम है, टैग का वेट 254 ग्राम है एंड बोल्ट का वेट 440 ग्राम है। साथ ही अगर तीनों के पावर आउटपुट की बात की जाए तो बोट यहाँ पे 5 वॉट के सिंगल स्पीकर के साथ आता है एंड इसके पीछे के पार्ट में हमें इसका बेस रेडिएटर मिल जाता है। साथ ही टैग भी यहाँ पे 5 वॉट के सिंगल स्पीकर के सपोर्ट के साथ आता है एंड इसके बॉटम में हमें इसका बेस रेडिएटर मिल जाता है एंड बोल्ट यहाँ पे 3 वॉट के सिंगल स्पीकर के सपोर्ट के साथ आता है एंड इसके फ्रंट में ही हमें इसका बेस रेडिएटर मिल जाता है। साथ ही अगर तीनों स्पीकर्स की बैटरी कैपेसिटी की बात की जाए तो तीनों स्पीकर्स यहाँ पे 1200 mAh की बैटरी कैपेसिटी के साथ आते हैं। बट अगर बैटरी बैकअप की बात की जाए तो बोट में 5 से 6 घंटे का बैटरी बैकअप मिल जाता है 70% वॉल्यूम पर, टैग में 8 से 9 घंटे का बैटरी बैकअप मिल जाता है 70% वॉल्यूम पर एंड बोल्ट में हमें 5 से 6 घंटे का बैटरी बैकअप मिल जाता है 70% वॉल्यूम पर। तो बैटरी के मामले में यहाँ पे टैग सबसे बेहतर है। साथ ही अगर वाटर प्रूफिंग एंड डस्ट प्रूफिंग की बात की जाए तो टैग एंड बोल्ट यहाँ पे IPX7 की रेटिंग के साथ आते हैं। तो अगर ये दोनों स्पीकर 1 मीटर पानी के अंदर 30 मिनट तक भी रहते हैं तो इन दोनों में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। आप इन दोनों को ईजिली शावर, रेन एंड इवन बीच में भी यूज़ कर सकते हैं। साथ ही बोर्ड यहाँ पे IPX6 की रेटिंग के साथ आता है, तो पानी वगैरह से आपको उसको बचा के रखना होगा, बट नॉर्मल वाटर स्प्लैशेस में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। तो वाटर प्रूफिंग एंड डस्ट प्रूफिंग में यहाँ पे टैग एंड बोल्ट सबसे बेहतर है। साथ ही तीनों स्पीकर्स में हमें इनबिल्ट माइक्रोफोन का सपोर्ट मिल जाता है, तो डायरेक्टली अपने स्पीकर में ही कॉल को अटेंड कर सकते हैं। इसके साथ ही टैग एंड बोल्ट में हमें TWS का सपोर्ट भी मिल जाता है, तो आप दो स्पीकर एक साथ कनेक्ट कर सकते हैं सेम मॉडल के एंड स्टीरियो साउंड इफेक्ट का मजा ले सकते हैं। बोट में हमें TWS का सपोर्ट नहीं मिलता है। साथ ही कनेक्टिविटी के लिए बोल्ट एंड टैग यहाँ पे ब्लूटूथ 5.0 के सपोर्ट के साथ आते हैं, बोट यहाँ पे ब्लूटूथ 4.0 के सपोर्ट के साथ आता है।
तो फटाफट से इन तीनों में सॉन्ग्स प्ले करके हम इन तीनों का साउंड आउटपुट चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको बिल्कुल प्योर साउंड आउटपुट तो नहीं मिलने वाला है, क्योंकि आप मेरे माइक के थ्रू एंड उसके बाद अपने गैजेट के स्पीकर के थ्रू सुनने वाले हैं, बट यहाँ पे आपको कुछ आइडिया तो मिल ही जाएगा। साथ ही साउंड टेस्टिंग के लिए मैं नॉन कॉपीराइट म्यूज़िक यूज़ करने वाला हूँ। तो अगर आप हिंदी या पंजाबी म्यूज़िक में इन तीनों का साउंड टेस्ट देखना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हैं। Can you give me what I need? Just give me what I want, baby. Can you give me what I need? Just give me what I want. Just give me what I want. Give me what I'm looking for. Just give me what I want, baby. Just give me what I want. Can you give me what I need? Just give me what I want, baby. Can you give me what I need? Just give me what I want. Just give me what I want. Give me what I'm looking for. Just give me what I want, baby. Just give me what I want. Can you give me what I need? Just give me what I want, baby. Can you give me what I need? Just give me what I want. Just give me what I want. Give me what I'm looking for. Just give me what I want, baby. Just give me what I want. I get lost inside my thoughts, and when I start to think, oh, the Tahoe closest starts to end up on the brink. I tried so hard, but all these scars, they cut so deep, I bleed. I fell so fast from heaven, it's like someone clipped my wings. Now I'm falling, and I can't see the ground. Can we stop this gravity? It keeps bringing me down. I can't breathe, and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.
closest starts to end up on the brink. I tried so hard, but all these scars, they cut so deep I bleed. I fell so fast from heaven, it's like someone clipped my wings. Now I'm falling, and I can't see the ground. Can we stop this gravity? It keeps bringing me down. I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye. I get lost inside my thoughts, and when I start to think, oh, the how close it starts to end up on the brink. I tried so hard, but all these scars, they cut so deep I bleed. I fell so fast from heaven, it's like someone clipped my wings. Now I'm falling, and I can't see the ground. Can we stop this gravity? It keeps bringing me down. I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye. तो अब बात कर लेते हैं सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट यानी इन तीनों के साउंड आउटपुट की। तो सबसे पहले बात करेंगे हम बेस की, जिसकी हमारे इंडियन यूजर्स को खास तौर पे तलाश रहती है। तो अगर इन तीनों स्पीकर्स का साइज़ देखा जाए एंड तीनों स्पीकर्स का पावर आउटपुट देखा जाए तो तीनों स्पीकर्स का बेस काफ़ी अच्छा है। बट अगर बेस के मामले पे यहाँ पे मैं विनर चुनूँ तो यहाँ पे मैं टैग को पहले नंबर पे रखने वाला हूँ, बोट को मैं सेकंड नंबर पे रखने वाला हूँ एंड बोल्ट को मैं थर्ड नंबर पे रखने वाला हूँ। अब बोट को मैंने सेकंड नंबर पे रखा है एंड बोल्ट को मैंने थर्ड नंबर पे रखा है। इसका ये मतलब नहीं है कि दोनों का बेस बेकार है, दोनों का बेस काफ़ी अच्छा है, बट टैग का बेस मुझे स्लाइटली बेटर लगा। साथ ही ट्रिपल्स तीनों के डिसेंट हैं। अगर वोकल्स की बात की जाए तो वोकल्स हमें तीनों में ठीक मिलते हैं, बट अगर क्लियरिटी के मामले में यहाँ पे मैं विनर चुनूँ तो यहाँ पे मैं बोट को पहले नंबर पे रखने वाला हूँ, टैग को मैं सेकंड नंबर पे रखने वाला हूँ एंड बोल्ट को मैं थर्ड नंबर पे रखने वाला हूँ। इसके साथ ही अगर तीनों के डिस्टॉर्शन की बात की जाए तो बोल्ट में यहाँ पे मुझे सबसे ज़्यादा डिस्टॉर्शन फील हुआ। 70% से ऊपर जैसे आप इसकी वॉल्यूम को करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा डिस्टॉर्शन इसमें फील होता है। टैग में भी डिस्टॉर्शन है बट ज़्यादा नहीं है। 90% से ऊपर अगर आप इसकी वॉल्यूम को रखते हैं, मतलब हाई वॉल्यूम अगर आप रखते हैं तो मामूली डिस्टॉर्शन इसमें फील होता है। एंड बोट अकेला ऐसा स्पीकर है इस प्राइस पॉइंट में जिसमें मुझे बिल्कुल भी डिस्टॉर्शन फील नहीं हुआ, तो इसको मैं पहले नंबर पे रखने वाला हूँ, टैग को मैं सेकंड नंबर पे रखने वाला हूँ एंड बोल्ट को मैं थर्ड नंबर पे रखने वाला हूँ। साथ ही अगर तीनों के लाउडनेस की बात की जाए तो तीनों स्पीकर्स काफ़ी लाउड है अपने पावर आउटपुट के एंड अपने साइज के हिसाब से। तो तीनों ही स्पीकर्स एक स्मॉल साइज रूम के लिए इनफ हैं। तो अब बात आती है कि आपको इनमें से कौन सा स्पीकर परचेज करना चाहिए और क्यों करना चाहिए। तो अगर आप एक पोर्टेबल स्पीकर परचेज करना चाहते हैं जिसकी साउंड क्वालिटी डिसेंट हो, साथ ही जो ब्लूटूथ 5.0 के सपोर्ट के साथ आता है जिसमें आपको IPX 7 की रेटिंग भी मिल जाए एंड साथ ही इसमें आपको डिफरेंट कनेक्टिंग ऑप्शन मिल जाए जैसे USB प्ले हो गया, ऑक्स हो गया, TF हो गया, तो डेफिनेटली आप यहाँ पे बोल्ट को कंसीडर कर सकते हैं। इसके साथ ही अगर आपको एक पोर्टेबल एंड कॉम्पैक्ट स्पीकर चाहिए इसकी साउंड क्वालिटी ज़बरदस्त हो, साथ ही जिसमें आपको TF पोर्ट का सपोर्ट भी मिल जाए तो डेफिनेटली आप यहाँ पे बोट को कंसीडर कर सकते हैं। इसके साथ ही अगर आपको एक ओवरऑल पैकेज चाहिए जो कॉम्पैक्ट भी हो, साथ ही इसमें आपको IPX 7 की रेटिंग भी मिल जाए एंड जो ब्लूटूथ 5.0 के सपोर्ट के साथ आता हो एंड जिसकी साउंड क्वालिटी भी अच्छी हो, तो डेफिनेटली आप यहाँ पे टैग को कंसीडर कर सकते हैं। ऑलराइट गाइस, तो ये था हमारा आज का वीडियो। आशा करता हूँ आपका वीडियो पसंद आया होगा। तो आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया था, सब्सक्राइब कर दीजिए, उसके पास एक बेल आइकन होगा उसको भी प्रेस कर दीजिए। उसके बाद इस वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड शेयर कर दीजिए। तो आप देख रहे थे भाई सो टेकी और मैं मिलता हूँ आपसे अपने
नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन पीस।